अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, होम टीवी चैनल के प्रोग्राम बीमारियों के इलाज के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जनाब, पिछली वीडियो में हमने आपको दमे के मर्ज के बारे में इलाज बताया था। आज जो हम आपको इलाज बताएंगे वो भी कुछ इसी से रिलेट करता है, यानी इसी से मिलता जुलता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे जमा हुआ नज़ला और खुश्क खांसी। इसमें होता ये है कि जब आपको नज़ला होता है तो वो चूँकि प्रॉपरली वो निकल नहीं पाता तो वो अंदर जम जाता है। और नज़ले का तो ये ख़ास तोहफ़ा होता है कि जब आपको नज़ला होता है तो कुछ अर्से के बाद खांसी भी शुरू हो जाती है, जो कि बहुत ही मुश्किल से जाती है। तो इसमें आपने करना ये है जनाब कि 2 मुट्ठी आपने आटे की भूसी ले लेनी है और उसको 2 कप पानी में आपने पका लेना है। जब पानी 1 कप रह जाए या आधा रह जाए तो उसको आप उतार लें और छान लें। छानने के बाद उसमें थोड़ा सा नमक, नमक काला नमक जो होता है वो, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और ये जो है इसमें मिला लें। और मिला के उसको आप 3 टाइम पिएं। 3 टाइम पीने से ये होगा कि जो भी आपका जमा हुआ नज़ला है वो बिल्कुल अंदर से निकल जाएगा और जो भी आपको खांसी उठती है उसमें भी आपको बेइंतहा आराम आ जाएगा। तो इंशाल्लाह करके देखिएगा और आराम आने की सूरत में हमें जो है कमेंट्स कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा और हमारे लिए दुआ कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।